morning. Come and take a seat. कैसे मदद कर सकते हो? डॉक्टर साहब, I think my wife is deaf. कभी मैं आवाज मानता सुनती नहीं है. कैसे मैं चेक कर सकता हूँ? We can doing hair test. किस तरह? गाँव में जाकर उसको वाश दो. ये ठीक है. वो इसको जिसमें जगह से वाश दो डोर से. Thank you, doctor sir. I mean, Dr. Baji. Have a good evening. Still good morning. नसीना, आज खाने किया? बस और आगे जाता. नसीना, आज खाना किया? और आगे जाना. नसीना, आज खाना किया? नसीना, आज खाना किया? इसलिए खाना किया. जोर से पका, केक ले ले, जो काम चक्रा.